यह है J2 वायरिंग। आज हम इसके सारे कनेक्टर के बारे में बताएंगे। कौन कनेक्टर है, कौन किसका कनेक्टर है। तो पहले हम शुरू करते हैं यहाँ से। ये जो कनेक्टर आप देख रहे हैं, यह है एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड प्रेशर सेंसर का कनेक्टर है। यह है कूलेंट टेम्परेचर है। ये टीमैप सेंसर का है और ये इंजेक्टर का है, और ये ITV का कनेक्टर है। ये भी इंजेक्टर का है और ये भी इंजेक्टर का है। और जो आई ब्रेक लगा हुआ है सिस्टम, उस पर जो इंजन ब्रेक का ये उस पे जाता है, वो उसका कनेक्टर है। यह क्रैंक और यह कैम। यह है ऑयल प्रेशर। यह ETV कनेक्टर। यह कॉमन रेल प्रेशर सेंसर कनेक्टर। और ये क्रैंकेस प्रेशर सेंसर कनेक्टर है। और ये पंप का है, इसमें मीटरिंग वाल लगा रहता है। और ये आपका कैन हाई कैन लो, जिसको हम TR है ये। और ये इसका J2 का मेन कनेक्टर है। तो ये सब ये 6.7 इंजन का माफ़ कीजिएगा, एक शब्द मैंने बोल दिया। J2 नहीं, J1 वायरिंग है। J1 वायरिंग का ये कनेक्टर है, जिसको हम इंजन हार्नेस भी कह सकते हैं।